ये हम लोग जो मटर पकाए थे इसको देखते हैं खा करके कितना अच्छा है। बहुत ही स्वादिष्ट है। देखिए अभी जो है मक्का जो है पक चुका है। अभी हमारे दोस्त लोग जो देखिए उधर में स्नान कर रहे हैं, नदी का मक्का है। उसके बाद मकई के आनंद लेंगे। आइए, बहुत ही टेस्टी है मक्का। देखिए हम लोग ये भी लगता है कि जल रहा है का, तो इसके बाद दूसरा इसके ऊपर चढ़ाएंगे। देखिए इसको बारी बारी सबको जो है ना इस मक्का को इधर में हम लोग पकाएंगे। इसे रख देंगे, इसको भी इधर से लगा देंगे साइड में। यहाँ नदी में आवत ही। देखिए उधर नदी में लोग जो है आ रहे हैं। आवे कर देखिए चंदन करिया दिखा दे। देखिए हमारे एगो मित्र आए हुए हैं और हाँ छोटका के बदला में वो लमका लेने की कोशिश कर रहे थे, जबकि मेहनत लगा के हम इसको पकाए थे। पता नहीं मीठा है कि नहीं। कैसा लग रहा है ना जी? शानदार लग रहा है ना। देखिए थोड़ा सा इसको उलटिए तो पलटिए तो थोड़ा सा ऐसी खाली उलट देना है। में थोड़ा व्यस्त हैं हम। व्यस्त हैं, अच्छा ठीक है। तो इसको कैसे करें? बाकी दीजिए उलट के पलट के जैसे पकाना है पका दीजिए। देखिए हमारे मित्र जी व्यस्त हैं। अब नवादा मोड़ से जो है गहकी आना शुरू हो गए हैं। 2-3 को फोन कर रहे थे कि आप गैस लगाते हैं, लेकिन देखिए लेकिन अभी नहीं पकने को, जैसे इसको डाल दे रहे हैं इसके अंदर। थोड़ा सा कम पका हुआ है, कम मीठा लग रहा है। जान लगा हल्का हुआ ले जाता है यहाँ वाला रमना वाला। ये जो है ना आपका वीडियो बनाते जा रहे हैं खाने पीने वाला। देखिए हमारे भी भाई जो है मकई को कैसे झाड़ रहे हैं। देखिए नहीं दिख नहीं रहा है, लेकिन बाकी देखिए अभी मकई जो है इसको काहे से कर रहे हैं? इसमें करिया करिया लग गया है जी। का लग गया है? जल गया तो इसको थोड़ा रखो। तो ये जला के काहे खा रहे हैं? क्या करें, गरीब जनता से जल गया पकाने में। तो सब के तो जलिए जाता है। का वो अमीर लोग तो इसको सिझा काहे नहीं खाते हैं उसके ऊपर? इसका अलग ही आनंद है। देखिए आनंद इसका ले रहे हैं मक्का का। और अभी का सीजन में मक्का सब जगह नहीं मिलता है। तो आपको कैसे मिल गया? हम लोग कोयली है ना, जातियों पर मकई मिलता है का? चलिए बढ़िया। देखिए हमारे भाई जो है कैसे खा रहे हैं। देखिए देखिए भट भट कर रहा है। देखिए उसको चलाइए तो थोड़ा सा हिलाइए तो तरे वाला पकल है कि नहीं। ये देखिए बम भी फूट रहा है। देखिए